बच्चों बच्चों के तुमने कभी तरबूज वाली आइसक्रीम खाई है? अरे अंकल क्या बोल रहे हो, तरबूज वाली आइसक्रीम भी होती है क्या? हमने तो नहीं खाई कभी। लेकिन बच्चों मैं आज तुमको तरबूज वाली आइसक्रीम बनाकर खिलाने वाला हूँ, और वो भी एकदम फ्री में, कोई भी पैसा नहीं देना। अरे वाह अंकल, आप कितने अच्छे हो, फ्री में सबको आइसक्रीम खिलाते हो। प्लीज जल्दी बनाओ, हमसे नहीं रहा जा रहा, हमें भी आज खाकर देखनी है तरबूज वाली आइसक्रीम। ओके रुको बेटा, थोड़ा सब्र करो, बनाता हूँ। अगर इन सब लोगों ने वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दिया तो मैं आज तुमसे एक भी पैसा नहीं लूँगा और रोज़ तुमको फ्री में आइसक्रीम खिलाऊंगा। सभी वीडियो को लाइक कर दो, उसके बाद अंकल हमें फ्री में आइसक्रीम खिलाएंगे। चलो अब हमारी आइसक्रीम बन गई तो बच्चों, बातों ही बातों में आइसक्रीम बन गई। चलो चम्मच लगा देता हूँ, अब आप सब लोग फ्री में आइसक्रीम खाओ।